students, today we are going to study English. Topic is the A sound. आज आपको हम A sound के वर्ड्स बनाना सिखाएंगे और फोनिक की मदद से आप जल्दी सीखोगे। इस तरह से ये मैंने साउंड लिखे हैं, यहाँ ब्लेंडिंग करा है, यहाँ आप रीडिंग करोगे। ओके, बी, बी का साउंड क्या है? बै, ए, टे, बी ए टी, बै ए टे बैट। इस तरह से पी का साउंड क्या है? प, प ए ने, प ए ने, क्या बन गया? पेन। सी, सी का साउंड क्या है? कैट, कैट ए पेट, क्या बन गया? कैट। इसी तरह से आप फोनिक की मदद से सभी बच्चे वर्ड्स को बनाना सीखेंगे।